अभी देखिए हमारे ये वर्कशॉप में लोग पूछ रहे हैं कि सर इस तरीके से हम्प बना रहता है जो कि हमारा C7 T1 T2 का इन्वॉल्वमेंट रहता है जिसकी वजह से ये हम्प बना हुआ है और मैक्सिमम लोगों का है, तो इसको कैसे मेजरमेंट करें। इसमें हम्प में भी रोटेशन हो जाता है वर्टिब्रा का, लेफ्ट साइड रोटेशन हो सकता है या फिर राइट साइड रोटेशन हो सकता है। जिस साइड का रोटेशन रहेगा हमें हैंड प्लेसमेंट वहां रखना चाहिए। जैसे इनके केस में अभी ये हम देख रहे हैं लेफ्ट साइड में पूरा उठा हुआ है, यहाँ पे हो सकता है इनको टेंडरनेस और पेन भी हो। यहाँ पे पेन वगैरह भी रहता है मैडम? यस सर। ये टेंडरनेस और पेन है, पूरा हम्प बना हुआ है। हम क्या करेंगे, जो स्पाइनस प्रोसेस है उसके बगल में फैसेट जॉइंट है, वहां पे अपना पीसी फॉर्म इस तरीके से रखेंगे, इसको लॉक कर दिया, दूसरा हाथ यहाँ रखेंगे ईयर के ठीक ऊपर। ये मूवमेंट जाएगा हमारा, द डायरेक्शन ऑफ फोर्स विल गो फ्रॉम दिस हैंड टू द अपोजिट शोल्डर, बट देयर विल बी 90% फोर्स विच इज जनरेटेड फ्रॉम दिस हैंड टू दैट अपोजिट शोल्डर and only 10% force will be generated from this hand. This hand will play as a momentum. It will generate the momentum, but only the force will generated from this hand. There will be no force from this hand. Just like this, you can make the rhythm. This is the rhythm, and at last ask the patient to take a deep breath and blow up from mouth. ढीला छोड़िए, thrust दे दिया।